एक खांसी की दवा जो कि पर्पल ड्रिंक बन चुकी है, फिर इसे सरकार को कंट्रोल करना पड़ा। कोडीन एक पेन किलर और कफ सिरप में इस्तेमाल होने वाला ड्रग है। कुछ लोग इसे मिसयूज करने लगे, कोल्ड ड्रिंक और स्वीट चीजों के साथ मिलाकर पीते थे, जिससे इसका रंग पर्पल दिखता था और वहीं से इसका नाम पड़ा पर्पल ड्रिंक या लीन। ये ट्रेंड धीरे धीरे म्यूजिक कल्चर और इंटरनेट से फैल गया। कोडीन शरीर में जाकर ब्रेन को स्लो कर देता है, इंसान को रिलैक्स और नींद हल्का हाई महसूस होता है। लेकिन यही चीज सांस धीमी कर सकती है, दिल की धड़कन कम कर सकती है और ओवरडोज से जान भी जा सकती है। भारत में कोडीन एक कंट्रोल ड्रग है। एनडीपीसी एक्ट 1985 के तहत रेगुलेट होती है। बिना प्रिस्क्रिप्शन मिसयूज करना इलीगल और सजा भी हो सकती है। क्या आपको पता था एक कफ सिरप इतना डेंजरस हो सकता है? जाते आते वीडियोस को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।